میرا یہ شوق ہے کہ اپنے ہندوستان کے بچے WWE پہ بھیجوں, اور جو ہندوستان کے بچے جو یہاں نوکری کے لیے ترستے ہیں ان کے لیے ایک اچھا پلیٹ فارم دوں اور اچھے ان کی صحت بناؤں, نشے سے ان کو دور رکھوں, اور تاکہ وہ اپنے ماتا پتا کا نام, اپنے شہر کا نام ہو تاکہ روشن کر سکے. جلندھر جیسے شہر میں آج CEN نیوز کی پوری ٹیم آ پہنچی دا گریٹ کھلی سے ملنے کے لیے. بہت ڈریم تھا ہمارا گریٹ کھلی کے پاس بیٹھ کے ان کی ریسلنگ دیکھنا اور ان سے روبرو ہو کے کچھ ایسی باتیں کرنا جو لوگوں تک آج تک نہیں پہنچ پائی. سر, آپ کا CEN نیوز میں ہماری پوری ٹیم آپ کا دل سے بہت سواگت کرتی ہے. تھینک یو میم, تھینک یو سو مچ, تھینک یو. کھلی سر, دا گریٹ کھلی جلندھر کے رہنے والے ہیں. سر, پوچھنا چاہیں گے کہ آپ کو یہ شوق جو تھا بچپن میں تھا یا آپ کے گھر پہ کچھ ایسا شوق تھا؟ میرا یہ بچپن سے شوق تھا, جب بھی میں ینگ تھا, جب میں ہورس سنبھالی, جب میں پہلے باڈی بلڈنگ کرتا تھا, جب یہ نئی نئی آئی تھی ریسلنگ, تب سے میں نے یہ شوق تھا. لیکن یہاں پر پلیٹ فارم نہیں تھا ہندوستان میں, تو میں ریسلنگ کو سیکھنے کے لیے میں یو ایس اے گیا, اور یو ایس اے میں میں نے ریسلنگ سیکھی سان فرانسسکو کیلیفورنیا, اور اس کے بعد جاپان WWE میں پورے ورلڈ پہ اس کے بعد میں نے ریسلنگ کری. کھلی جی, ایک چیز بڑی من میں کیوریوسٹی رہتی تھی ہمیشہ آپ سے پوچھنے کے لیے کہ آپ کے گھر میں اور بھی آپ کے جیسا اتنا اونچا چوڑا لمبا انسان ہے؟ میرے جو دادا جی تھے وہ بہت تکڑے تھے, لیکن فادر میرے بہت نارمل ہے, لیکن جو میرے دادا جی وہ بہت لمبے چوڑے تھے. جب آپ پیدا ہوئے تب ایک نارمل بچے کی طرح پیدا ہوئے تھے یا تب بھی آپ الگ بچے کے روپ میں پیدا ہوئے؟ نہیں نہیں, اس ٹائم بالکل نارمل پیدا ہوئے, مطلب اور اس ٹائم تو ایسا نہیں کہ مطلب بہت بڑے تھے, نارمل پیدا ہوئے. اچھا, تو آپ کو یہ شوق پیدا ہو گیا ریسلر بننے کا, تو کیسا لگتا تھا ریسلر بننے کے بعد جب آپ نے ایک نام کما لیا پورے دیش ودیش میں, تو کیسا لگ رہا تھا, کیسا فیل ہو رہا تھا اس ٹائم؟ میرے کو بہت ہی اچھا لگا, اور کیونکہ بہت پراؤڈ فیل ہوتا تھا کہ بھی ایک کلا میں ہندوستان سے ہوں جو ہندوستان کے لیے لڑ رہا ہوں WWE میں, جہاں کے لیے لوگ ترستے ہیں, اور اس پلیٹ فارم پہ میں کام کرتا تھا, تو بہت ایک پراؤڈ فیل ہوتا تھا کہ بھی میں ہندوستان کے لیے یہ فائٹ کر رہا ہوں اور ہندوستان کے لیے جیتوں گا. اور جب بھی میں نے ریسلنگ یہ چھوڑی مطلب, تو میں ہندوستان میں اپنے آ کے وہی پلیٹ فارم یہاں میں نے تیار کرا ہے, اور آپ دیکھتے ہیں CEW. میرا یہ شوق ہے کہ اپنے ہندوستان کے بچے WWE پہ بھیجوں, اور جو ہندوستان کے بچے جو یہاں نوکری کے لیے ترستے ہیں ان کے لیے ایک اچھا پلیٹ فارم دوں, اور اچھے ان کی صحت بناؤں, نشے سے ان کو دور رکھوں, اور تاکہ وہ اپنے ماتا پتا کا نام, اپنے شہر کا نام ہو تاکہ روشن کر سکے. یہاں ایک طرف پورے ورلڈ میں میں نے سنا ہے بہت سارے کرش تھے آپ کے اوپر, لوگ آپ سے شادی کرنے کے لیے ایسے اتاولے ہو رہے تھے, وہیں آپ نے جب شادی کی تب کیسا محسوس ہو رہا تھا, سب کے دل ٹوٹ رہے تھے؟ نہیں, ایسا تو اتنا ایسا کچھ نہیں ہے, لیکن میری شادی جو ایکچولی کافی پہلے ہو گئی تھی. کتنے سال کے تھے آپ اس ٹائم؟ میں 28 کا تھا جب میری شادی ہوئی تھی, اور 28 میں میں نے شادی کری تھی 2002 میں. کیا آپ کی بیوی بھی ریسلر ہے؟ وہ ریسلر نہیں ہے, وہ ہاؤس وائف ہے, اور اچھی ایتھلیٹس اچھی ہے. آپ کی ارینج میرج ہوئی تھی یا لو میرج ہوئی تھی؟ نہیں, لو میرج ہوئی تھی. کیسے پسند کیا, کہاں ملی وہ, ذرا بتائیں گے؟ وہ میرے ریسلنگ کو دیکھنے, شو دیکھنے آئے تھے, اور وہاں پر مطلب ہمارے مطلب ملنا ہوا اور پیار ہو گیا, اور پھر شادی ہو گئی. تو وہ بھی جلندھر سے تھی یا کہیں باہر سے؟ ہاں نہیں, وہ جلندھر سے ہی ہے, لوکلی تھی وہ بھی. تو آپ کے کتنے بچے ہیں؟ ایک بیٹی سے تو ابھی ہم ملے. میری ایک بیٹی ہے جی, اور بس بھائی تھے میرے. اچھا, بیٹی کون سی کلاس میں پڑھتی ہے آپ کی بیٹی؟ وہ تھرڈ کلاس میں.
बड़ी खूबसूरत है आपकी बेटी, तो माशाल्लाह मुझे लगता है कि वाइफ बहुत खूबसूरत होगी आपकी। नहीं नहीं बिल्कुल बिल्कुल, जितने खूबसूरत सूरत है उससे ज़्यादा समझदार है और जो मेरे जैसे बंदे को हैंडल करती है। खली जी, आप बिग बॉस में गए, वहाँ पे आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा? वहाँ पर बहुत ही अच्छा रहा एक्सपीरियंस, बहुत लर्न किया कि भाई हिंदुस्तान के शो कैसे चलते हैं और बहुत एंजॉय करा मैंने, कोई फ्रस्ट्रेशन नहीं हुई, जैसे लोगों पे फ्रस्ट्रेशन होती है, मेरे पे कोई ऐसा नहीं था, बहुत एंजॉय करा। मैं 3 महीने से ज़्यादा वहाँ रहा तो बहुत एंजॉय करा मैंने। कैसा लगता था एक द ग्रेट खली जब वहाँ पे बर्तन साफ करने पड़ते थे, सफाई करनी पड़ती थी, बाथरूम साफ करने पड़ते थे, और जब खाना आपको कम मिलता था तो वो एक्सपीरियंस कैसा था? आपकी बॉडी में फ़र्क पड़ा क्या? बिल्कुल बिल्कुल, मेरी बॉडी पे फ़र्क पड़ा है, मेरी बॉडी काफ़ी वेट लूज हुआ था मेरा उस टाइम, और थोड़ा बहुत यू नो डिफरेंट वर्ल्ड था वो, एक कि 3 महीने अंदर रहना, बाहर नहीं निकलना, कोई फ़ोन नहीं, कोई बाहर की कोई खबर नहीं, सो अलग अलग दुनिया थी वो भी एक। बिल्कुल, लेकिन मैंने एंजॉय करा। मैंने एंजॉय, खाना शाना भी बना लेते थे वहाँ पे? मैं अक्सर खाना पीना भी बनाने में बहुत एक्सपर्ट हूँ। अच्छा। खाना भी बनाता था शुरू से। और ओके, मैंने सुना है कहीं ना कहीं कि आपका एक टाइम का जो ब्रेकफास्ट होता था वो 106 अंडे होते थे सुबह के, क्या ये सत्य है क्या? 106 अंडे तो नहीं होते थे, लेकिन मतलब 30-40 अंडे खा लेते पूरे खा लेते थे। तो आज के यूथ जो है वो जो रेसलर बनना चाहता है, क्या लगता है कि उनके अंदर वो कैपेबिलिटी है रेसलर बनने की? बिल्कुल कैपेबिलिटी है, बहुत सारे लोग हैं जो अच्छे रेसलर बन सकते हैं, पर कई लोग ऐसे होते हैं कि मतलब टफ है, मतलब टफ है कि भी घर से बहुत थोड़े वीक होते हैं, घर से स्ट्रांग नहीं होते, फाइनेंशियल स्ट्रांग नहीं होते, तो जितना हमारे से हो सकता है हम उनकी सपोर्ट करते हैं, और हमारा बस एक ही ड्रीम है कि उनको स्पोर्ट्स पे डालिए, नशे से दूर रखिए और उनको रेसलिंग कराइए, ताकि मतलब अपने शहर का नाम, अपने इंडिया का नाम रोशन। मैंने देखा कि आपके यहाँ पे आजकल लड़कियाँ भी रेसलर बन रही हैं, उनके अंदर भी जज्बा देखा मैंने रेसलिंग लड़की। मेरे पास बहुत सारी लड़कियाँ हैं, और क्योंकि बहुत सारा जैसे आजकल गर्मी हुई है तो थोड़ा मतलब आजकल छुट्टी पे है, और अभी आप देख रहे हैं 7-8 लड़कियाँ तो यहीं पर थी है, पर लेकिन मेरे पास 20-25 लड़कियाँ हैं और लड़कियाँ हैं, और लड़के तो मेरे पास 250-300 लड़का है, और बहुत एंजॉय करते हैं, बहुत मस्ती करते हैं, पूरी रेसलिंग करते हैं, लोगों को एंटरटेनमेंट करते हैं और एक्सरसाइज बहुत करते हैं। ऐसा क्या होता है? अपनी बॉडी को फिट रखते हैं जी। ऐसा मैंने सुना है कि बहुत सारे ऐसे बच्चे बच्चियां हैं जो रेसलर बनना चाहते हैं लेकिन फाइनेंशियली बहुत पुअर हैं, तो उनके लिए आप क्या करते हैं? और जो फाइनेंशियली बहुत पुअर होते हैं उनको हम रेसलिंग सिखाते हैं जी, और उनको खाना खिलाते हैं, उनको मोटिवेट करते हैं कि भाई आप कर सकते हैं, गिव अप नहीं करो, अगर गिव अप करेंगे तो कुछ नहीं बढ़ पाएंगे, अगर आप डाइट अच्छी खाएंगे, एक्सरसाइज अच्छी करेंगे तो फाइनेंस तो हम फिर उनके लिए कर ही लेते हैं थोड़ा बहुत, तो उनका सारा खर्चा आप उठा लेते हैं जो बेचारे गरीब माँ बाप के बच्चे जो, होते जो हैं, जो गरीब है उनका हम खुद उठाते हैं, खुद ही उठाते जो मतलब पैसे देने वाले उनसे उनको बोलते भी खुद फोर्ड करो अपना खर्चा। द ग्रेट खली नाम कैसे पड़ा आपका? मेरा ग्रेट खली नाम ऐसा पड़ा कि भी मैं उनने मेरा चाल चलन देखा और उन्हें को लगा भी ये बंदा ग्रेट है, इसलिए मतलब उनने ग्रेट खली नाम रख दिया। मैंने हाँ वाकई में एक ग्रेट ही हो, हम आपसे जब बात कर रहे थे, हम आपसे मिल रहे थे तो ऐसा लग ही नहीं रहा था कि ग्रेट खली है, ऐसे लग रहा था एक नॉर्मल इंसान, एक इतना प्यारा जिसके दिल के अंदर एक छोटा सा बच्चा छुपा हुआ था, वो बच्चे को हमने आज पहचान लिया, और हमारा जब भी चैनल कोई देखेगा हम उनको बताना चाहेंगे कि द ग्रेट खली के अंदर एक प्यारा सा छोटा सा बच्चा है जो उन्होंने आज तक जिंदा रखा, और एक अच्छे इंसान होने के ये काबिलियत थी उनके अंदर, आज हज़ारों बच्चों को वो रेसलर बना रहे हैं, ड्रग्स से छुटकारा दिलवा रहे हैं। एक पर्सनल क्वेश्चन, आपकी हाइट कितनी है? मेरे 7 फुट। और वाइफ की हाइट कितनी है? उनकी 5'8"
5'8" है, तो कितना प्यार आता है आपको अपनी वाइफ के ऊपर? बहुत प्यार आता है मेरे को, और खाना इतना अच्छा बनाते हो और बहुत टेक केयर करती है मेरी। आप उनको टाइम दे पाते हो बिजी होने के बाद? टाइम मेरा काफी थोड़ा इश्यू है, टाइम का थोड़ा यू नो, क्योंकि मैं थोड़ा बाहर रहता हूँ, लेकिन कोशिश करता हूँ फिर भी मतलब ज्यादा ज्यादा टाइम दूँ फैमिली के लिए। क्या आपकी कामयाबी के पीछे आपकी वाइफ और बेटी का हाथ है? हाँ बिल्कुल बिल्कुल, मेरी जो वाइफ है उनकी पूरी सपोर्ट है, और हर बुरे वक्त पे वो खड़े रहते हैं मेरे साथ। आज हम देख रहे हैं आपके पीछे इतने सारी बड़ी से बड़ी पर्सनैलिटीज आपके साथ फोटोज में दिख रही है, जिसमें नरेंद्र मोदी जी भी है, सब लोग खड़े हैं। कैसा फील होता है आज आपको? एक गर्व महसूस होता है, पूरे हिंदुस्तान का आपने नाम रोशन कर दिया। बहुत अच्छा लगता है क्योंकि पूरा भारतीयों का हिंदुस्तानियों का प्यार मिलता है, और अगर ये जो आप बोलते हैं कि बड़े बड़े लोग के साथ पिक्चर है, तो शायद इसीलिए मेरे को मेरे साथ खड़े होने हो, क्योंकि मैं मेरी अपनी पर्सनैलिटी ऐसी है कि भी कोई जैसे लोग फेमस होते हैं तो गलत करके फेमस होते हैं, या उल्टा सीधा ड्रामेबाज के फेमस होते हैं, बहुत कम लोग ऐसे हैं जो अपनी मेहनत करके अपनी पहचान बनाते हैं फिर फेमस होते हैं, और परमात्मा से मतलब एक डर के बोलता हूँ कि भी ऐसा कोई अभी तक ऐसा कोई ब्लेम नहीं है कि भी आप गलत तरीके से फेमस हुए, इस तरह फेमस हुए, तो एक अच्छे मतलब एक वे से मतलब मैं फेमस हुआ हूँ, और शायद इसीलिए सब लोग मेरे को प्यार करते हैं। आज एक क्वेश्चन मन में आ रहा था, CEN न्यूज़ की तरफ से आज हम आपका एक छोटा सा प्यारा सा इंटरव्यू लेने आए थे, आज आपको संध्या गुप्ता से मिलके कैसा लग रहा है? देखो आपसे मेरे को बहुत ही अच्छा लगा, आपकी पूरी टीम से मिलके बहुत बढ़िया लगा है, और आप इतने दूर से आए हैं, सो मैं आपका अपनी टीम की ओर से आपका यहाँ पर आने का सभी का ही बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ। एक छोटा सा मैसेज हमारी टीम के लिए क्या देना चाहेंगे प्रोग्रेस के लिए? मैं बताना चाहूँगा कि संध्या गुप्ता है, इनकी टीम से आप जुड़े रहिए, इनका जो चैनल है उससे जुड़े रहिए, और बड़ा अच्छा देश के लिए काम कर रहे हैं, पूरी मेहनत कर रहे हैं लगन के साथ, पूरी डेडिकेटेड के साथ, सो इनकी सपोर्ट करिए ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि मतलब ये और अच्छा काम कर सके। एक पर्सनल एक और क्वेश्चन मेरे मन में था, बहुत सारे लोग कहते हैं कि संध्या गुप्ता एंकरिंग अच्छी नहीं करती, आपको कैसी लगी? नहीं एंकरिंग आप बहुत अच्छी करती है, मैं उतना एक्सपेक्ट नहीं किया था कि आप इतनी अच्छी एंकरिंग करते होंगे, बहुत ही अच्छी एंकरिंग करते हो, बहुत ही मतलब एक जबरदस्त एक अच्छा जो एक लहजा होता है वो अच्छे से मतलब बहुत अच्छी एंकरिंग करते है। ये थे ग्रेट खली, जिनके बारे में आज CEN न्यूज़ ने कवरेज की और आप तक बहुत अच्छी सी बातें पहुंचाई। मैं संध्या गुप्ता सनी के साथ फिर एक नई पर्सनैलिटी के साथ हाजिर होंगे, तब तक के लिए शुक्रिया। मेरा ये शौक है कि अपने हिंदुस्तान के बच्चे WWE पे भेजूं, और जो हिंदुस्तान के बच्चे जो यहाँ नौकरी के लिए तरसते हैं उनके लिए एक अच्छा प्लेटफॉर्म दूँ, और अच्छे उनकी सेहत बनाऊँ, नशे से उनको दूर रखूँ, और ताकि वो अपने माता पिता का नाम, अपने शहर का नाम होता कि रोशन कर सके। CEN न्यूज, देश प्रदेश की ताजा तरीन खबरों के लिए CEN न्यूज को सब्सक्राइब करें और रहें पल पल की खबर से हर पल बाखबर।